ये टूसिबा का बॉयलर हीटर मशीन है जो ज़्यादा हीट करने से फट गया है। ठीक, हम इसको क्या करेंगे, सोल्डिंग करेंगे। सबसे पहले हैक्सो ब्लेड से हम लोग इसको स्क्रब करेंगे, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। अगर आपके पास सिरिस हो तो उससे भी हम कर सकते हैं। उसके बाद हम सोल्डिंग पेस्ट इस पर लगाएंगे जिससे सोल्डिंग आसानी से चिपक जाए। हमने सोल्डिंग को गर्म कर लिया है, उसके बाद हम सोल्डिंग को उस पर लगा रहे हैं। जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं, इस प्रकार हम आयरन को गर्म करके सोल्डिंग रंगा पूरा उस पर लगा दिए हैं। अब हम लोग इसको टेस्ट करेंगे ये काम कर रहा है कि नहीं। यहाँ पे बहुत बढ़िया पानी हीट हो रहा है। ठीक, थैंक यू।